हाय एवरीवन, नमस्ते। मैं हूँ आपकी माधवी। वेलकम बैक टू मधु चैनल। आज के वीडियो में आपके लिए बहुत ही हेल्दी एंड यूजफुल रेसिपी लेकर आई हूँ। आयुर्वेद में बहुत अच्छी जड़ी बूटी के रूप में जाना जाता है, जो कि हमारे किचन में हमेशा रहता है। वो एक मेन इंग्रेडिएंट है, वो क्या है अब बता सकते हैं? अदरक, है ना। आज हम बनाएंगे जिंजर मुरब्बा शॉर्ट्स। अदरक मुरब्बा खाने से सर्दी और बारिश के मौसम में होने वाली आम समस्या खांसी जुकाम को ठीक करने में मदद मिलती है। इसके सेवन से कफ नहीं जमता और गले के खराश को दूर करने में भी मदद मिलती है। और अदरक मुरब्बा खाने से कब्ज और गैस की समस्या को ठीक करने में मदद मिलती है। इसके अलावा ठंड की वजह से जोड़ों का दर्द भी मुरब्बा खाने से ठीक हो सकती है। अदरक कई औषधि गुणों से भरपूर है, जिसमें प्रचुर मात्रा में विटामिन ए, विटामिन ई और विटामिन डी है। इसके अलावा अदरक में मैग्नीशियम, कैल्शियम, जिंक, आयरन होते हैं, जो अदरक को सेहत के लिए फायदेमंद बनाते हैं। इसी तरह बताए जाए तो बहुत सारे फायदे हैं अदरक में। इतने फायदे देने वाला अदरक को डेली खाने से कितना अच्छा है ना। बट अदरक को डायरेक्ट ऐसा खाया नहीं जाता, तो इसलिए आज हम बनाएंगे अदरक गुड़ से मुरब्बा। मुरब्बा का एक छोटा सा पीस डेली खाने से हमारा सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद है। तो देरी किस बात की है, चलिए अदरक मुरब्बा शॉर्ट्स बनाते हैं। सबसे पहले एक मिक्सी जार लेना है। नेक्स्ट हमको लेना है अदरक को अच्छे से धो के छिलका उतर लेना है। फिर उसे छोटे छोटे पीसेस में काट के एक कप लेना है। नेक्स्ट इन्हें मिक्सी जार में डाल के 1-2 चम्मच पानी ऐड करके एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेना है। इसका कंसिस्टेंसी जो है इस तरह रहना है। इस अदरक पेस्ट को एक कप में नाप ले लेते हैं। एक कप अदरक पेस्ट के लिए 2 कप गुड़ और 2 कप चीनी लेना है। मतलब अदरक पेस्ट जितना लेंगे उसके 4 गुना मीठा लेना है। इसमें चाहे चीनी लीजिए चाहे गुड़ लीजिए, ये तो आपके ऊपर है। चीनी ज्यादा लेंगे तो गुड़ को कम करें, गुड़ ज्यादा लेंगे तो चीनी को कम करें। फिर ढक्कन बंद करके एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेना है। इसका टेक्सचर तो इस तरह रहेगा। सबसे पहले हम एक प्लेट लेंगे, फिर उसके ऊपर ऑयल नहीं तो घी से ग्रीस करके तैयार कर लेते हैं। नेक्स्ट गैस पे एक पैन चढ़ा दे, फिर सारे अदरक पेस्ट को इसके अंदर डाल दे। यहाँ पे पैन थोड़ा बड़ा लीजिएगा, छोटा पैन की वजह से मुझे थोड़ा प्रॉब्लम हो गया है। यहाँ पे गैस का फ्लेम लो से मीडियम रख के अच्छे से पकने देते हैं। इस तरह बीच बीच में चलाते रहें। इस तरह चीनी और गुड़ घुलने के बाद 1/2 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून इलायची पाउडर ऐड कर दे। यहाँ पे फ्लेम को लो में रखें। इस स्टेज में जब आ जाए तो चाशनी को चेक करते रहना है। मुरब्बा शॉर्ट्स बनाने के लिए हमारा चाशनी पूरी तरह से रेडी है। अब चेक कर लेते हैं। एक बाउल में पानी ले, फिर चाशनी को इसके अंदर डाल दे। चाशनी को इस तरह हाथ में लेके हम जिस तरफ दबाएंगे तो उस तरफ फोल्ड होना है। इस तरह सॉफ्ट बॉल बन जाएगा तो कंसिस्टेंसी परफेक्ट आ गया समझो। फिर तुरंत गैस ऑफ करके पहले से ग्रीस किया हुआ प्लेट में पूरा मिक्सचर को डाल देना है। प्लेट के ऊपर डालने के बाद इस तरह एक ही लेवल पे सेट कर ले। फिर हल्का सा ठंडा होने के बाद एक टूथपिक की मदद से इस तरह लाइंस खींच ले। पूरी तरह से ठंडा होने तक इसको बिना हिलाए 1 घंटे तक इसे ही छोड़ दे। एक घंटे के बाद हम देखेंगे ये पूरी तरह से सूख चुका है। इस तरह चारों तरफ घुमा के प्लेट से अलग कर लेंगे। सूखने के बाद हमने जहाँ जहाँ लाइंस खींचा है वहाँ दोबारा इस तरह गांठ लगा ले। फिर एक एक पीस निकाल के इस तरह खा सकते हैं, नहीं तो छोटा छोटा गोल बना के शॉर्ट्स बना सकते हैं। इस तरह एक छोटा सा पीस ले, फिर इस तरह छोटा छोटा गोलियां बना ले। इसी तरह हमने सारे गोलियां बना के तैयार कर लेते हैं। अब देख सकते हैं हमने सारे जिंजर मुरब्बा शॉर्ट्स बना के तैयार कर लिया है। इसका टेस्ट या टेक्सचर
बहुत ही परफेक्ट बना है। इस तरह बना हुआ जिंजर मुरब्बा शॉट्स को एक एयरटाइट कंटेनर में स्टोर करके 3 से 4 महीने तक रख सकते हैं। ये बिल्कुल खराब नहीं होगा। जब चाहे तब एक गोला निकाल के डेली खा सकते हैं। सर्दी और बारिश के मौसम में खांसी, जुकाम, नाकबंद, गले में खराश जब हो जाए, सुबह ब्रश करने के बाद एक गोला, रात को सोने से पहले एक गोला खाने से आपका जो भी प्रॉब्लम है आप दूर कर सकते हैं। इस मुरब्बा को बच्चे, बूढ़े, बड़े सब लोग खा सकते हैं। हमारा सेहत के लिए इतना अच्छा फायदे देने वाले अदरक मुरब्बा को हम घर पर क्यों नहीं बनाएंगे, जरूर बनाएंगे। आप लोग जरूर इस रेसिपी को ट्राई करें, अपने अनुभव मेरे साथ शेयर करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर जरूर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली को। थैंक यू फॉर वॉचिंग।